मैं अदरक हूँ, स्वाद में तेज लेकिन काम में और भी तेज। सर्दी, खांसी या पेट की दिक्कत अंदर जाकर सीधा असर करता हूँ। मैं लहसुन हूँ, मेरी गंध तेज है पर असर और भी गहरा। दिल और शरीर दोनों की सुरक्षा चुपचाप करता हूँ। मैं शहद हूँ, मीठा जरूर हूँ लेकिन सिर्फ स्वाद नहीं, गले को राहत और शरीर को सुकून देना मेरा काम है। मैं नींबू हूँ, खट्टा जरूर हूँ पर असर ताजा है। शरीर को साफ और तरोताजा रखना मेरी पहचान है।